रस पाठ आवर्धन बारुट भादरे से सुनावे। आवर्धन देथा रिकॉर्डिंग करे। आवर्धन जी अब सुनाओ आप हरिरस पाठ। कैम हुओ ईश्वर कहे किण जायो किरतार ब्रह्मा विष्णु विचारे ब्रह्म पाये निगमन पार। छंद मोतीदाम ब्रह्मा ये विचार त्रियेंद्र ब्रह्मन पावत तोराय पार निगम परमेश्वर तोराय पार पलोय पुराण पुराण न जानंद कोय यदोघत यक्षर तू धय बेवति नंगर चंदन जानंद देव तृण गुण तू धन जान यतंत यहीश शब्द न जानंत यंत बड़ा दत्त तो जल है न विचार पुरंदर तू धन पावत पार भला मुनि तू धन जाणय वेद विचित्र य तू धन जाणय वेद दामोदर तुझ दश दिग्पाल गीतायिक पार न जाणय काल य भय न पार य गमय लेख लक्ष्मी तू जन जाणय लेख महादत्त तू धन जाणय महा कियो तुझ कैण आयो तू कहा यलोली लील करंत यादेश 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 यल्ला यथा यग्राह अजीत यमात यतात यजात यतीत यरत यपीत अशेष यनेश यादेश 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 अनंकन शंकन धंकन धीशन वासन वासन यासन यीश निराल निकाल त्रिकाल नरेश यादेश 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 कृपाल गोपाल भूपाल किशन भटाल छंग्याल छत्राल विशन मृणाल भूजाल विशाल मुनेश यादेश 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 यगम यचेह यपार यनोप यप्रम यलेख यगम यलोप विरागन रागन व्यपन वेश यादेश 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 यनाथ यगम यनेह यगे दातार यपार यणंकन देह जराज मंजीत यजीत जोगेश यादेश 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 निमूल निशाख निरचन नाथ शरचन भुवन तीन सम्राट मुनिगण सेवक शूर महेश यादेश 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 रहे रत ध्यान यठासी हरि कलहे नहीं पार ब्रह्माय लक सहस्र मुखौंदश भागत शेष यादेश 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 कहे शनकादिक चारु यंकृत पढ़े नित नारद धारी प्रीत शदारत सेव खगेश सुरेश यादेश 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 अधोमुख ताप पतय मुनीश रंजोतम रंज धरे नहीं रीश ध्रुव रवि चंद्र सुध्यान धरेश यादेश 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 पबे कुल याट ही सात संबंध युचारत नाम यघोनिश यंद्र मुखोनित टेरत ब्रह्म महेश यादेश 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 गौरी पुत्र जाप जपंत गणेश सदा दृढ़ ध्यान धरे सिद्धशेष वंदे मुनि चारण देव विशेष यादेश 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 कथेश्वर नाम 33 करोड़ जपे नर नारी युभे कर जोड़ पयम पतवासी पयाल पुरेश यादेश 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 हुआ ऋषि कौज 88,000 वंदे दश वेद शास्त्र विचार धियावंत किन्नर यक्ष धनेश यादेश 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 विचारीय वाणीय खाणीय चार वंदे जग जीव विचार विचार लहे नहीं पार कहा लवलेश यादेश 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 उभय रवि चंद्र कियांत योजेश रम्यो कलंक सदा तु रमेश दधि भवतारण तु धर्वेश यादेश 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 शपंत पयालन सात समंत दिशा दिग्पालन चंद दिनंद सुमर नित शेष पहिलोय सौत हुंतोज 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 पृथ्वी पुड डालन याग प्रचंड भला का ये लोक महा ब्रह्मंड यजय शिव यादि प्राण ये लोज हुंतोज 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 वंदे चित्र वेद वीरांसी बखान प्रकाश व्यास यठार पुराण क्षत्रिय दुज वेश गया शूद्र घोष हुंतोज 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 शत्रुपाय नार शवम भय भूप सहस्त्र विचार सदी ठोय रूप मांगे वर पुत्र हुओ हरिमोज हुंतोज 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 गोलाकृत चक्र वक्र गणित यघोचर नाम सदा तुम अजीत यकामी यंग यशंग ये कौज हुंतोज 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 जमी यशमाण नयाण न जान प्रलोक भूलोक न खाण न पाण पुराण पुराण बखाण न कौज हुंतोज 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 न जम न दम न जीव न जंत यक्रम न क्रम न याति नियंत सुदेश महेश न शेष सरोज हुंतोज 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 मिठे मुर लोक बैठो जल माह तठे ये गयन निपायो होता किया धर यंबर वार ये कौज हुंतोज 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 नवग्रह थापण धीर सुनाम धरे एक लोक यलौकिक धाम महादत्त मोक्ष समापन मोज हुंतोज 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 हुंतोज
अनंत पराक्रम तुझ अनंत, नहीं तुझ आदि नहीं तुझ अंत, नहीं तू रूप नहीं तू रेख, नहीं तू वप नहीं तू अवेक, नहीं तो जात नहीं तू अजान, नहीं तू पिंड नहीं तू प्राण, नहीं तो ये सार नहीं तो ये शुद्ध, नहीं तो ये बाल नहीं तो ये व्रत, नहीं तू अजोग नहीं तू जाप, नहीं तू पुण्य नहीं तू पाप, नहीं तू भिन्न नहीं तू भाष, नहीं तू वन नहीं तू वास, नहीं तू नैन नहीं तू नाश, नहीं तू श्रम नहीं तू सास, नहीं तू ठोड़ नहीं तू ठाम, नहीं तू कोट नहीं तू गाम, नहीं तू दीह नहीं तू रात, नहीं तू जात नहीं तू भ्रात, नहीं तो गुंद नहीं तो ज्ञान, नहीं तो दुध नहीं तो दान, नहीं तो विप्र नहीं तो वेश, नहीं तो क्षत्रिय शूद्र नकेश, नहीं तुम देव नहीं तुम देत, नहीं तुम भेव नहीं तुम भेद, नहीं तू जिमन नहीं तू जीव, नहीं तू जम नहीं तू देह, नहीं तू दम, नहीं तू ना नहीं तू ना, नहीं तू धूप नहीं तू चा, नहीं तू वेत नहीं तू वाण, नहीं तू खेत नहीं तू खाण, नहीं तू नार पूरक स्नेह, नहीं तू दीर्घ सूक्ष्म देह, नहीं तू क्रम नहीं तू काम, नहीं तू धर्म नहीं तू धाम, नहीं तू मूल नहीं तू डाल, नहीं तू पत्र नहीं तू पराल, नहीं तू जीव चराचर चेत, नहीं तू मंत्र न तंत्र न देत, नहीं तो यशाक संबंध संसार, नहीं तो जान पिछाण जमार, पृथ्वी तेज यनील आकाश, नहीं तो दशोन यशोन निवास, परमेश्वर प्राण पूरक प्रधान, गर्भ जगंत वेदांत ज्ञान, नहीं तुझ मात नहीं तुझ बाप, याप झयाप युपन्यो याप मनो छय बीज चलावण मूल, थयो चर यक्षर सुषम धूल, विराट यापार निकार निपावी रूप, तुही फल जैन किया सुख दुख, निपावी रूप युभे नर नार, बधारिय जगत नौ विषतार, धरे एक पाप धरे एक धम, करे एक जीव करे एक क्रम, शरजी याप त्रिधा संसार, हुआ मत याप ही रमण हार, घड़े सह यापत हूँ तो घाट, बनावी विश्व की यो पहराट, कितात है पार ब्रह्मा कीत लीला अवतार, कितात है लीद विषण बनावी केती है पार ब्रह्मा, हाथ दियो व्यवहार, युपावी ही इच्छा है याप यलक, लिया अवतार 84 लख, हुआ दिगमूढ़ ब्रह्मा देख यजपा दाखव रूप यलेक, शनक सनातन गात सुरीत, चितावी ब्रह्मा हंस सरित, सुतो बड़पान समाधि संबंध, माया सब मेटी बाल मुकंद, यो बनाय दानव दो अजीत, भगे शब देव हुआ भय भीत, पुकारत याय तुपाश परम, युबार विषण करे सूर्यम, परमेश्वर सांभल देव पुकार, विडवांसत हुआ तेनवार, बिहासु है काय लिधि बात, नरोवर माय की योज धनात, बंझा मधु केटव शाबल बुद्ध, जितो तह दानव बाहु जुद्ध, दही तो यागल देव दातार, बिछोड़ है देव की तात है बार, करे वाय देवा तणा बड़ काम, रहो बिच देते महाजल राम, महागढ़ पेश महाजल मज पिता दीत, प्रथम गज प्रथम जाति रेश पयावत, अठाम राखी दीन दयाल, रखी धर बार की तात है राम, सचय हिरणाक्ष बंधे सग राम, आकाश है बार की तात है याव, विशोधि त्रिपुर अमृत बाव,